जैन धर्म के दूसरे तीर्थंकर भगवान श्री अजयनाथ जी, उनका जन्म उत्तर प्रदेश के अयोध्या के राज परिवार में हुआ। माघ शुक्ल पक्ष की दशमी को उनका जन्म हुआ। भगवान श्री अजयनाथ जी के पिता श्री जित शत्रु जी थे और उनकी माता का नाम श्रीमती विजया थी। उनका चिन्ह हाथी है और हाथी बुद्धिमानी व शक्तिशाली प्राणी माना जाता है। उनके शरीर की ऊंचाई 385.71 धनुष यानी 4429.134 फीट बताई गई है। भगवान श्री अजितनाथ जी ने माघ शुक्ल नवमी के दिन दीक्षा प्राप्त की। बारह वर्षों की कड़ी साधना कर अजितनाथ जी को केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। श्री समेत जी शिखर पर प्रभु अजितनाथ जी को निर्वाण प्राप्त हुआ। सिंधु ना बे बिंदु पण जानो नहीं, पण एक श्रद्धा दिल माही के नाथ सम को छे नहीं। जे ना सहारे क्रोड़ो तनिया मुक्ति मुझ निश्चय सही। एवा प्रभु अरिहंत ने पंचांग मेरी आत्मा को निरंतर सताती है। कष यानी संसार और आय यानी वृद्धि, इस कषाय के द्वारा दिन प्रतिदिन मेरी आत्मा का संसार बढ़ता ही जा रहा है। जय जय बोलो अजितनाथ देवाधिदेव, अजितनाथ देवा। पूर्व भव में मैंने ऐसे धन खूब कमाया होगा, लेकिन जब जन्म तो बिना किसी कपड़े के मेरी आत्मा यह समझ ही नहीं पा रही है कि यह सभी नश्वर पदार्थ है, इस भव तक सीमित है। पर भव में तो वही दुख और संताप मेरी इस आत्मा के सद्बुद्धि देकर इस परिग्रह नामक ऐसे दोष को, मेरी आत्मा को मुक्त करो। जिनाणम शरणाणम मंगाणम लोगोत्तमाणम राम रीम रूम रैम रोम रह असिया उषा त्रैलोक्य ललाम भूताय क्षुद्रोपद्रव शमनाय अरहते नमः स्वाहा। हीरमणि देव
प्रीतलणी बंधाणी रे अजित जिनौंदशो प्रभु पाखे क्षण एक मने न सोहाय जो ध्यान नीताली रे लागी ने हशो। वही आज मेरे साथ रहकर मुझे भी कभी कुल का, कभी धन का, कभी बल का, तो कभी रूप का, तो कभी ज्ञान का अभिमान कराता ही रहता है। और इसी कारण मेरी इस आत्मा को मात्र और मात्र संसार का ही लाभ हो रहा है। मेरी आत्मा में रहे इस मान को विनय में बदलकर आपने अपने पास गौतम स्वामी की तरह शिष्य स्वरूप में रखना है। इसी भावना के साथ देवादि परमात्मा का सातवां अभिषेक करना है। चौबीसंपि जिनवरा तीर्थ रामे पश्यन्तो चौबीसंपि जिनवरा तीर्थ रामे पश्यन्तो तीर्थ रामे पश्यन्तु। चौबीसंपि जिनवरा तीर्थ रामे पश्यन्तु। केसरिया प्रभु मंदिर है केसरिया, भक्ति रंग की पिचकारी ले उड़े रे गुलाल केसरिया प्रभु मंदिर है केसरिया।
नमो रत्त सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसादुभ्य शीतल गुण जे हमारयो शीतल प्रभु मुख अंग आत्म शीतल करवा भणी पूजो अरिहांग अंग विलेपण पूजता घसी के सर घन सार जुगते जिनवर मैणाने श्रीपाल पूजा अष्ट प्रकारनी देव वंदन तृण काल मंत्र जपो नव कारना घर घर मंगलाचा अंगूठे अमृत वसे लब्धि तनो भंडार श्री गुरु गौतम संवरिये वांछित फलदाता ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय स्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते जिनेन्द्राय चंदनम यजामहे स्वाहा और अर्थ सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसादुभ्य जलवरी संपुट पत्रमा युगलिक नर पूजंत श्री ऋषभ चरण अंगूठे दायक भव जलौत जानवरे कौ सगरया विचर्या देश विदेश खड़ा खड़ा केवल लयो पूजो जानु नरेश लौकांतिक वचने करी वर्षा वर्षी दान कर कांडे प्रभु पूजना पूजो भवी बहुमान मान गयो दोय अंश थी देखी वीर अनंत भुजा बड़े भव जल तरिया पूजो खंद महंत सिद्ध शिला गुण उजली लौकांते भगवंत वसिया तेने कारण भवी शिर शिखा पूजंत तीर्थंकर पद पुण्य थी त्रिभुवन जन सेवंत त्रिभुवन तिलक समा प्रभु भाल तिलक जयवंत सोलह प्रहर प्रभु देशना कंठे विवर्य वर्तुल मधुर ध्वनि सुर नर सुने तेने गले तिलक यमुल हृदय कमल उपशम बड़ा बाला राग निरोष हिम दहे वन खंडने हृदय तिलक संतोष रत्न त्रयी गुण उजली सकल सुगुण विश्राम नाभि कमलनी पूजना करता विचल ठाण उपदेशक नव तत्वना तेने नवे अंग जिनंद पूजो बहु विधराग शो कहे शुभ वीर मुनिंद ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय परमेश्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय सर्व जिनेन्द्राय चंदनम यजामहे स्वाहा नमो अरियंताणम नमो अर्थ सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसादुभ्य सुरभि अखंड कुसुम ग्रही पूजो गत संताप
सुमजन्तु भव्यज परे करिये समकित छाप। ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय परमेश्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय पुष्पाणि यजामहे स्वाहा। पांच कोड़ी ना फूलने पाम्या देश अढ़र कुमार पाल राजा तनो वर्त्यो जय जय कार। एक मिनट बारे पधार जाओ, धूप हाथ में ले लो। आ जाओ बहन, आप पधारो, आप पकड़ो सर हाथ पकड़ो। बोलो बोलो श्री अजितनाथ भगवान की जय, साचा देव की जय, त्रण लोकना नाथनी जय। नमोर्त सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसाधुभ्य ध्यान घटा प्रगटाविए वामनयन जिन धूप मिच्छत दुर्गंध दूर टले प्रगटे आत्मस्वरूप। ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय परमेश्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय सर्व जिनेन्द्राय धूपम यजामहे स्वाहा। नमोर्त सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसाधुभ्य द्रव्य दीपक सुविवेक थी करता दुख होय फुक भाव दीप प्रज्वलित हुए भासित लोकालोक। ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय परमेश्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय सर्व जिनेन्द्राय दीपम यजामहे स्वाहा। तारकता तुझ माही रे श्रवणे सांभली ते भणी हूँ आव्यो छू दीन दयाल जो तुझ करुणा नी लहरे मुझ कारज सरे शुघणु कहिए जाने आगळ कृपाल जो प्रीतलणी बंधानी रे अजित जिनो दशु करुणा दृष्टि की धीरे सेवक उपरे भव भय भामट भांगी भक्ति प्रसंग जो मन वांचित फलियारे तुझ आलो बने मन वांचित फलियारे तुझ आलो बने कर जोड़ी ने मोहन कहे मन रंग जो प्रीतलणी बंधाणी रे अजित जिनाऊ।
नमो अरियंताणम नमोरर्थ सिद्धाचार्योपाध्याय सर्वसाधुभ्य अणहारी पद में कया विग्रह गई अनंत दूर करे ते दीजिए अणहारी शिव संत ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय सर्व जिनेन्द्राय नैवेद्यम यजामहे स्वाहा। इंद्रादिक पूजा भणी फल लावे धरी राग पुरुषोत्तम पूजी करी मांगे शिव फल त्याग ओम ह्रीं श्रीं परमा पुरुषाय परमेश्वराय जन्म जरा मृत्यु निवारणाय श्रीमते अजितनाथ जिनेन्द्राय सर्व जिनेन्द्राय फलन यजामहे स्वाहा। नमो रत्त सिद्धाचार्य उपाध्याय सर्वसाधुभ्य जय जय आरती आदि जिनौदा नाभिराया मरु देवी को नौदा पहली आरती पूजा की दे नर भव पामिने लाहो नीजे दूसरी आरती दीन दयाला दुल्हे वा मंडप मा जग जुआला तीसरी आरती त्रिभुवन देवा सुर नर इंद्र करे तोरी सेवा चौथी आरती चौगति चूरे मनवांचित फल शिव सुख पूरे पंचमी आरती पुण्य उपाया मूल चंद वृषभ गुण गाया आरती आदि जिनौदा नाभिराया मरु देवी को नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम नमो आर्याणम नमो वज्रायाणम नमो लोए सर्वसाहुणम ऐसो पंच नमोकारो सर्व पाव प्रणाशनो मंगलानम च सर्वेशिव परमं हवै मंगलम। नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम नमो आर्याणम नमो वज्रायाणम नमो लोए सर्वसाहुणम ऐसो पंच नमोकारो सर्व पाव प्रणाशनो मंगलानं च सर्वेशिव परमं हवै मंगलम। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आर्याणं नमो वज्रायाणं नमो लोये सर्वसाहुणं ऐसो पंच नमोकारो सर्व पाव प्रणाशनो मंगलानं च सर्वेशिव परमं हवै मंगलम। वसग्गहरं पासं पासं वंदामि कमगण मुक्कं विसहर विस निन्नासं मंगलकल्याण आवासं विसहर फुल्लिंगमंतं कंठे धारे जोषयामणो तस्य गहरोगमारी दुट्टिजरा जन्ति ओसामं चिट्ठौ दूरेमंतो तुज्जपणामो विवफलहोय नरतिरियेषु विजीवा पावन्ति न दुःखदो गच्छं तुह समत्ते लद्धे चिन्तामणिकप्पपायव भये पावन्ति अविघ्नं जीवा ऐरामरं ठाणं इह सन्तु वो महायस भक्तिवरनिबरेण ह्ययेन तादेव दिज्जभोहिं भवि भवि पासजिन चौद भो भो भव्या शृणुत वचनौ प्रस्तुतं सर्वमेतत् ये यात्रायां त्रिभुवन गुरु रारहता भक्तिभाजा
तेषां शान्तिर्भवतु भवता मर्हदादिप्रभावा दारुग्य श्रीधृतिमतिकरी क्लेशविध्वंसहेतु भो भो भव्यलोका इह हि भरते रावत विदेह संभवानां समस्त तीर्थकृतां जन्मन्यासन प्रकम्पानन्तरम विधिन विज्ञाय सौधर्माधिपतिः सुघोषा घण्टाचालनानन्तरं सकलसुरासुरेन्द्रैः ससमागत्य सविनयमर्हाद्भट्टारकं गृहीत्वा गत्वा कनकादृशिङ्गे विहितजन्माभिषेके शान्तिमुद्घोषयति यतो तुताहं कृतान् कार्यमुत्वा महाजनो येन गतः सपन्ता इति भवजने सह समेत्रे स्नातुपीठे स्नातं विधाय शान्तिमुद्घोषयामि तत्पूजा यात्रा स्नात्रादि महोत्सवनन्तरमिति कृत्वा कर्णं दन्त्वा निशम्यतां निशम्यतां स्वाहा ॐ पुण्याहां पुण्याहां प्रियन्तां प्रियन्तां भगवन्तो अर्हन्तः सर्वज्ञः सर्वदर्शिनः श्रीलोकनाथः स्त्रिलोकमहिता स्त्रिलोकपूज्या स्त्रिलोकेश्वरः स्त्रिलोकोद्धोत्करः ॐ ऋषभ अजित संभव अभिनंदन सुमति पद्मप्रभ सुपार्श्व चंद्रप्रभ सुविधि शीतल श्रेयांस वासुपूज्य विमल अनंत धर्म शांति कुंथु अर मल्ली मुनि सूरत नमिनेमि पार्श्ववर्धमानंत जिनः शांता शांतिकर भवन्तु स्वाहा ओम मुनिय मुनि प्रवर रिपु विजय दुर्भिक्षकांतरेषु दुर्गमार्गरेषु रक्षन्तु नित्यं स्वाहा ओम रीं श्रीं धृतिमती कीर्ति कांति बुद्धि लक्ष्मी मेधा विद्या साधन प्रवेश निवेशनेषु सुगृहीत नामानु जयन्तु ते जिनेन्द्राः ओम रोहिणी प्रज्ञप्ति वज्रशृंखला वज्रांकुक्षी अप्रतिचक्रा पुरुषदत्ता काली महाकाली गौरी गांधारी सर्वस्त्रा महाज्वाला मानवी वैरुट्या क्षुप्त्या मानसी महामानसी षोडश विद्या देवियो रक्षन्तु नित्यं स्वाहा ओम आचार्योपाध्याय प्रभृति छात्रवर्णस्य श्री श्रवण संघस्य शांतिर्भवतु तुष्टिर्भवतु पुष्टिर्भवतु ओम ग्रहश्चरेन्द्र सूर्यांगारक बुध बृहस्पति शुक्र शनिश्चर राहु केतु सहिता सलोकपालाः सोम यम वरुण कुबेर वासवादित्य स्कंद विनायकोपेता ये चान्येऽपि ग्राम नगर क्षेत्रे देवता दयस्ते सर्वे प्रियंतां प्रियंतां अक्षिण कोश गोष्ठागारा नरपतयश्च भवन्तु स्वाहा ओम पुत्र मित्र भ्रातृ कलत्र सुहृत स्वजन संबंधी बंधुवर्ग सहिता नित्यं चामोद प्रमोद कारिणः अस्मिन् च भूमंडल आयत निवासिनी साधु साध्वी श्रावक श्राविकानां रोगोपसर्ग व्याधि दुख दुर्भिक्ष दर्वन सपुशमनाय शांतिर्भवतु ओम तुष्टि पुष्टि रुद्धि वृद्धि मांगल्योत्सवा सदा प्रादुर्भूतानि पापानि शाम्यान्तु दुरितानि शत्रव प्राणमुख भवन्तु स्वाहा।